नमस्ते दोस्तों। अभी मैं जा रहा हूँ खेत चाय और पानी लेके गोरखों के लिए। धूप निकल चुकी है और रास्ते का आनंद लेते हुए अभी मैं जा रहा हूँ। ये है घास की टोली और ये खुड है और यहाँ से आगे नीचे मैं जाऊँगा गोरखों को चाय देने। पहुँच चुका हूँ मैं, गोरखों को चाय दे दी है, आराम से वो पी रहे हैं। ये 2 गोरखे हैं हमारे और ये बिल्ली जा रही है शिकार करने। मैं जा रहा हूँ घर की तरफ वापस। मौसम सही हो रखा है एकदम। और ये गाय भाई मेरे को देख के डर गई जब मैंने वीडियो बनाया। इस वीडियो को लाइक करना, शेयर करना, सब्सक्राइब करना। थैंक यू।